तो हेलो गाइस, आपने बहुत सारी ऐसे वॉचेस देखे होंगे जो आपको आराम से सस्ते प्राइस में मिल जाती है, जो स्मार्ट वॉचेस है। पर आपने अभी तक लग्जरी स्मार्ट वॉच नहीं देखे होंगे हमारे चैनल पे। तो आज आ चुकी है हमारे पास एक लग्जरी स्मार्ट वॉच जो आपको प्रीमियमनेस एकदम कूट कूट के भर के देती है। चलिए इसे फटक से अनबॉक्स करते हैं। तो ये है वो वॉच, ये है फायरबॉल की तरफ से आने वाली फायरबॉल मेटल एडिशन अल्टीमेट ये वॉच। तो इसे हम ये वाली शॉर्ट वीडियो में अनबॉक्स करने वाले हैं एंड आपको इसका फुल रिव्यू वीडियो देखना है, आप कमेंट बॉक्स में देख सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। चलिए इसे फटक से अनबॉक्स कर लेते हैं। आपको सबसे टॉप पे वॉच देखने मिल जाती है, इस टाइप की आपको देखने मिल जाती है वॉच जो काफ़ी प्रीमियम लग रही है। यहाँ पे नीचे देखे तो यहाँ पे आपको कुपिंग वाली चार्जिंग केबल मिल जाती है जो सही चीज़ है। एंड इसके डॉक्यूमेंट तो यही था गाइस ये वीडियो में। चलिए हम चलते हैं, बाय।